की सुबह प्रभु यीशु मसीह को समर्पित गीत में से 2 लाइनें आपके समक्ष पेश करना चाहता हूँ। बड़े ध्यान से सुनिएगा। सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है, तो सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है। चिड़िए भी शुक्र गुजारी के गीत गा रही है, तो सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है। बाइबल क्या कहती है? दिन भर तुझे क्या करना, आ बैठ बता दूं तुझको। दिन भर तुझे क्या करना, आ बैठ बता दूं तुझको। आ पढ़ ले थोड़ा मुझको, बाइबल बुला रही है, तो सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है, तो सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है। उठना सवेरे ना खाना, चल कर कहीं कमाना। उठना सवेरे ना खाना, चल कर कहीं कमाना। जीवन की तेरी घड़ियाँ यूं बीती जा रही है, तो सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है, तो सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है। चिड़िए भी शुक्र गुजारी के गीत गा रही है, तो सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है। सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है। चिड़िए भी शुक्रगुजारी के गीत गा रही हैं। क्या हम भी मसीह यीशु की दी हुई आशीषों के लिए उनकी शुक्रगुजारी के गीत गा रहे हैं या नहीं? मेरे प्रियो, आज की सुबह प्रभु यीशु मसीह का पैगाम आपके लिए। सुबह सुबह मसीह की आवाज़ आ रही है।